हेलो एंड वेलकम फ्रेंड्स टू आवर चैनल द रिव्यू टेकर्स। आज हम डिस्कस कर रहे हैं कि कैसे हम आर्टोन के टाइपिंग टेस्ट को क्लियर करें। हमें फ्रेंड्स आर्टोन के टाइपिंग टेस्ट को क्लियर करने के लिए 5 मिनट मिलते हैं, जिसके अंदर कि हमें कम से कम 30 वर्ड पर मिनट की स्पीड वहाँ पर दिखानी होगी। लगभग 150 वर्ड हमें 5 मिनट में टाइप करने होंगे, जिसके अंदर कोई मिस्टेक नहीं होनी चाहिए। अगर हमारे वहाँ पर मिस्टेक होती है तो हमारा सिलेक्शन वहाँ पर नहीं हो सकता। तो वहाँ पर एक हमें टाइप करने के लिए पेज मिलता है, जिसको देखकर हमें टाइप करना होता है। उस पेज का एक प्रीव्यू मैं आप लोगों के लिए अपलोड कर रहा हूँ और उसका लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा, जिससे कि आप वहाँ से उसको डाउनलोड कर लेना और उस पर प्रैक्टिस करके देखना कि आपकी स्पीड कितनी आती है। और आप लोगों के लिए अच्छा होगा अगर आपकी स्पीड कम से कम 33 या 35 के आसपास हो। ये देखिए, ये वो पेज है जिसको देखकर आप टाइप कर सकते हैं। इस टाइप का पेज हमें वहाँ पर मिलता है। दोस्तों, बेस्ट ऑफ लक आप लोगों के लिए। प्लीज़ सब्सक्राइब आवर चैनल्स, like and comments. Thank you for watching this.